आज का केक मैंने बहुत सुंदर डेकोरेट किया, मतलब प्रॉपर फिनिशिंग आई है। और सबसे बड़ी बात, आज मुझसे कोई गड़बड़ नहीं हुई है। ये ऑर्डर मेरा ½ kg का है। हमेशा की तरह पाइनएप्पल फ्लेवर है और इसे मैंने 300 चार्ज किया है, पर मैंने इसे बेकरी स्टाइल डेकोरेट किया है। सबसे पहले मैंने ब्लैक न्यूट्रल जेल बनाया और उससे केक की साइड्स को कवर किया। न्यूट्रल जेल बहुत लिक्विड ही मत करना, अदरवाइज वो केक पर स्टे नहीं करेगा। और पाइनएप्पल केक है तो येलो कलर का तो आना ही था, तो मैंने ऊपर भी कवर